good morning, everyone. So basically, I have introduced myself in the previous ones. Just repeat it once again. I am Aman Akas. I have secured rank 360 in this recently concluded UPSC 2021. This was my sixth attempt, and first four attempts I went with mathematics. So my first four attempts were with the optional mathematics, since I was graduate in mathematics honors from Hansraj College, Delhi University. So I thought this was the logical extension to go for mathematics. However, I met with the dead end, because few of the topics were from the masters and from the engineering background, which I could not comprehend well. And apart from that, mathematics had its own demand. Like it's a very the long optional requires you to prepare for 9 or 10 months and keep practicing it. So I was not getting the time, since I was also a working professional. So it was not working for me. And since I was getting to the interview round time and again, I was caught up in the loop. I was not able to come out of it. So I filled the form in February. The optional was mathematics, and result was being declared in April, where I was failing to get into finalist. So the very next time I had no option, since I had already filled the form. So I was going with the next attempt too. So in this way, I was caught up and went with mathematics for four times. Then what happened? I failed in the mains itself in the fourth attempt, and COVID happened. And it gave me a little bit of breathing space, where I decided now it is the time to change my optional. So I was looking for the various one, anthropology and sociology, because they say these are scoring and a little bit of shorter optional. So I went with sociology, because many of my friends had this and they were able to guide me. But this proved to be disaster, you know, in my first attempt with the optional. Like, if I have to tell you, I ended up scoring even less than I was scoring in mathematics in the first attempt with the sociology, which was my fifth overall. So I scored mere 99 in optional one, and I scored mere 70 in paper two with the sociology. This was like the least I had scored in all my attempts in optional. And very next year, it was 2020, and very next year, I somehow managed to score 124 in paper 1 and then 135 in paper 2. So it was like almost 100% jump here and 25% jump here. And this has ensured me that I am getting the rank this time. So 259 in sociology is a quite a decent score. Even like the top 100 rankers, they have somehow managed 245, but they did very well in GS and getting interview like 195. So they ended up in getting on top 100, whereas I have secured 173 in interview. So these all are the permutation and combination. So what I want to emphasize is that I have improved my score from here to here, and therefore I will be focusing on this part, like what I did in the very first attempt, where I was lacking, and then what changes I brought in the second attempt, ensuring me to get this mark. So going to the exact one. Now the very first is content. Content is like a sine qua non. But you know what is the problem with the content? Many of the teachers, or many of the books, the ancient one, the old ones, you'll be finding the content is pure sociological in nature. Pure sociological in nature. So what happens, they will be like asking, the like earlier the question used to be coming like, tell the study of Anthony Giddens on underclass. So just it was coming like underclass of Anthony Giddens. In this way the questions were asked. That underclass of Anthony Giddens. Now, one has to do a very pure sociological study to answer these questions. It was 150 markers in those times. So, if I have to explain this concept, just let me give you an idea. What happens is that Anthony Giddens, he said that in the economy, there are two separate systems. One is primary and one is secondary.
primary economic system is that where the individuals are very much important for the organizations. So organizations, they want to retain these individuals. So they pay them handsomely. They give them the privilege leave, sick leaves, everything. They send them for the tour. Now the cost for to retain such employees is very huge for the primary sector one, the important one. So what they do, they cut the cost for the secondary one, those people who are not more desired in the company. So they cut the cost of this. So you will be seeing in the company that there is a lot of gap between the pay scale. One at the top is getting very high amount and many at the low are getting very low amount. So in this way, he wanted to say that this bifurcation in the form of primary and secondary is causing certain members at the bottom of the table to become underclass. In this way, he wanted to emphasize. Now, this requires a very pure sociological knowledge. Until unless you don't have it, you won't be able to write it. Now, the thing is, content is changing in a way that UPSC is more of bringing it like a bureaucratic sociology. Like they are not focusing more on content like the Neil J. Smelser's theory of revolution. They are not focusing on it. Rather, they are more focusing on those applications part, like informal or formal sector, how the COVID-19 impacted it. Now, this is a very bureaucratic sociology, like administrative sociology. So you have experienced it, you have seen it. In the same way, they have asked the role of science and technology in tackling COVID-19. This is again a very applied-based sociology. This is not a pure sociology. So you have to pick up the content from one and apply it on the real ground. So for this matter, the content orientation has changed. So what happens is that I was confused. So first time when I went into the market, I bought the booklets of many teachers and read those booklets. And what I found that those were very pure sociology, like BA, MA kind of thing. And their application was very negligible. Now you cannot apply them on this perspective in which the UPSC is asking. So let's say the content was on education. So education is that something. Now what happens is that in sociology, one tends to look in the broader spectrum, especially in paper two. So what they will do, education in ancient India, education in medieval India, education in post-India, and then present education. In this way, the flow of answer will go. But the thing is, this is not warranted. This helps you to fill four pages, but this does not fulfill the need of the answer. I was doing in the first attempt, like if they have asked the limitations of education or the potential of education. So I was like going back in time, what education was doing in the colonial India, what education is doing in present India. The thing is, right now they ask in the present context and you have to answer the question in the present context. So I started changing the answer in the second attempt. What I did, I started focusing on the keywords of sociology. So what education does? Promotes secularization of society. Now everybody is learned, so knows that the customs and traditions are not very rational. So they adhere to the rules and regulations of the constitution. So it promotes what? Secularization of society. There is another topic. It says mobility. It is the topic in the sociology itself. So it, stratification, good. So what happens is that it promotes in the mobility of the individuals. Like B.R. Ambedkar, coming from a very lower caste, got the education and he got the higher status in the society. So it helps in the mobility. Many people, like the farmers, they are getting the opportunities to become the teachers. Like the study was done by Dipankar Gupta in Lucknow, and where he found that many of the teachers were actually from the farmer's background. So through education, there is mobility. Through education, there is women empowerment. So women are working. So in this way, in the present context, one has to write the answer. If you look at the syllabus, now syllabus was made around 1990s and 2000s. It looks like 30 years old. But UPSC is actually utilizing it in the present context. So when you read the syllabus, you will get the feel that you have to read India of 1950. If you read paper 2, you will get the feel reading M.N. Srinivas, G.S. Ghuria, A.R. Desai. You will have the feeling that we have to study India of 1950 to 1990. This gives the feeling in paper 2. But the reality is that
the questions will be asked from 2022-23, and you have to answer in that context. So one has to be very mindful of the content itself. And now what happens with the content is that we see that there is a general tendency in sociology. Optional demands you to bring out specific points in the answer. It is not like GS, where you can go with the generic answer like creating awareness, sensitization, promoting so and so. You cannot write such language because expert is checking the copy. Unlike GS. GS may, a general person checks the copy. Even if he is geography major, he will be checking the history questions too in the GS. But in sociology, in optional, our expert will be checking the question. So what is that? His standard is of very high. He has done PhD in sociology or MA in sociology, higher study. And if we do not bring out the answer to the tone, then he won't be rewarding you the marks. Just by giving the general examples or quoting a general statement will not fetch you marks. So one has to be very precise in the answers. So what is to be done? You have to go through the sources. First is we major focus on Nitin Sangwan. Everybody knows the Essential Sociology, Nitin Sangwan. But this book should come at the end. We have made it in the beginning itself. This book comes at the end because this is nothing but a gist of everything you have read and covers those topics which are basically left out. But this cannot be your source of main study. Why? Because it does not explain the various theories and concepts which are being asked in the examinations. So I will be discussing what is happening. Say, there was a question on Yogendra Singh modernization. You won't be able to comprehend through this book. There are concepts like the casteization of politics and politization of caste by Rajni Kothari. You cannot get the content from this book. There is another criteria. The UPSC is asking from the latter part of the syllabus, like the informal, formal sector, education, science and technology, household, family. These parts, they're focusing more. So what happens is that they will be asking why the informal economy is more in India. If it is so, you have to quote various specific examples from various sources. So the MA, the IGNU one, they discuss this very comprehensively. The IGNU. So I will be telling you what I did actually in second attempt, what I read, what points I gathered from there. So here you will be reading that Anil Deshpande, he basically studied the Bombay mills and found that the workers who were coming from the higher castes, they were given the higher wages. And the workers who were coming from the lower castes, they were given the lower wages. So preconceived skills and potential to play important role in the wage allocations in the market. And plus, if individual is known to somebody, he will be hired. So informal economy is rising. And then you can quote Arjun Sen Gupta committee report that according to the report, 90% of the Indian economy is informal economy. And then you can also proceed by quoting G.H. Bukhe. G.H. Bukhe, basically in Indonesian study, he found that two economies are existing. One is the agriculture economy and one is the capitalist economy. So policies, single policy cannot fulfill the demand of both the economy. So there should be a specific. In the same way, in Indian economy, one policy is being brought in and one cannot hit both formal and informal sector. So in this way, you have to go through the content and you have to read other books in order to develop these skills. So in the second attempt, what I did, I went with the MSO4 and MSO3. And this gave me very important facts, understanding the quotes, study, everything which is needed here. I'll be explaining one point also. The question was challenges faced by science and technology. How it tackled the problems of science and technology in Indian economy during COVID. This was the question. Now, what happens is that you will be writing that, yes, it did. It faced the challenges, helped the economy to come out of it, helped the society. But in second dimension of the answer, you will be writing that
the science and technology has failed to solve the problems of COVID-19. The second dimension you have to fill now. Just one dimension will not be sufficient. So you will have to cover. Now there the David F. Noble, there was a thinker. He said that in knowledge society, knowledge is made scarce. And since it is scarce, then it is sold in a package. One has to pay to get it. And this was reflected in the patent. The countries were not ready to give the patent waiver. And thus the science and technology had failed to solve the issue of the COVID-19. In the same way, technology was used to spread fake news. Like social media were full of fake news. Third, science and technology itself faced the credential crisis. Like Baba Ramdev criticized the allopathy, and everybody went lost their trust on the allopathy and the science and technology per se. So such dynamic content one has to bring in to fill the specific needs. So one has to go for the study of such books other than these two. Yes. MSO, it is MA course it is. You will be asking Mark Mena, MSO 4 booklet dijiye. So MA ka wo books denge aapko. Aur uska jo series number hai wo 4 hai. Aur ye 3 hai. Theek hai, waise hi BA ka course hai ESO 13. ESO 13. I read the ESO 13. And it has explained the paper 1 very well. Especially the thinkers wala part. Covering every part. So one has to look in this regard very well. ठीक है. Second मैंने क्या चेंज किया कंटेंट के बाद पता हमें everybody has told us that answers should have the name of thinkers to bring the legitimacy. But it is not possible, you know, if you look at the general things, it is not possible to quote thinkers in each and every study, like each and every answer. For example, there was a question on what are the types of mobility and how education and mobility are correlated to each other. Now the types of mobility, if you have to discuss, there are many types. One is the horizontal and vertical. Then one is sponsored, competitive, one is intergenerational, intragenerational. One is absolute and relative. Now these are such a classifications of mobility. Now it does not require a thinker. It requires the types. One has to explain this and one has to read very well to get to these points. What happens is that we are making sociology as a commonsensical study. We do not go in in-depth study of the sociology, and therefore you won't be getting, if anybody has asked this question, majorly people will be writing horizontal and vertical and then proceed with the other answers, how education is correlated with the mobility, stratification and all. One has to fulfill the demand. Sponsored mobility is like the reservation based. Competitive mobility, like every office is open for the competition. So it happens in the capitalist society, like American society. What is intergenerational? Here I had given the example like father, farmer, son, IAS. And intragenerational, started IAS aspirant, retired home secretary. In this way, so you have to bring little bit of nobility in the answer. Just simple example, wo dekhke hans diya hoga examiner ki kya likh rahi hai, but usko theek lagega kyunki relevant to the context. Ab yahan par thinkers force karoge na, it will look very odd. A pehle attempt mein isme bhi thinkers force kar deta tha. I was forcing thinkers to come here too. Ab one or two it will be very good, like horizontal. Andre Bethe, he said that people from the rural area migrate to the urban area to go for looking the works. And in this way, they experience horizontal mobility. What? They become anonymous. So the caste disability is removed. Their class status remains the same, but caste disability is removed. Therefore, they are in a better position. And hence, there is a mobility, but it is a horizontal. Why? Because there is no hierarchical movement. It is just a ground level movement. Caste disability is removed. So one thinker you can quote Andre Bethe. Now it is not there anywhere in the book.
लाइक नितिन सांगवान ऐसे में नहीं मिलेगा. सो वन हैज़ टू गो फॉर द, मैंने बोला ना MSO एंड टाइप्स हैं, क्योंकि आपको एज लाना है ओवर अदर्स. एवरीबडी, आप एग्जामिनेशन के दिन जाओगे ना, एवरीबडी विल बी रीडिंग द सेम सोर्स, एक दो कोचिंग के नोट्स एंड वो बुक वाली जो नितिन सर की बुक है, बट दैट विल नॉट गिव यू एज, बिकॉज बहुत से डुप्लीकेशन होंगे. एवरीबडी विल बी राइटिंग द सेम आंसर एंड दिस विल कॉज द डुप्लीकेशन इन द आंसर एंड वन विल नॉट बी रिवॉर्डेड. एग्जामिनर को लगेगा सबको एवरेज मार्क दे देता है. सो दैट इज वाई स्कोर इज नॉट कमिंग अप इन सोशियोलॉजी पर से. दूसरा रीजन, सेकेंड क्या है, आई वॉज सो ओवर एम्फेसाइज ऑन थिंकर्स दैट वेन एवर द क्वेश्चन वॉज ना, आई यूज टू फोर्स वन टू थिंकर एंड आई वॉज लाइक ओके डन, दिस इज इट. फॉर एग्जाम्पल आई विल बी शोइंग वॉट इज हैपनिंग. वेन द क्वेश्चन इज इंडिया इज मूविंग टूवर्ड्स न्यूक्लियर फैमिली सिस्टम फ्रॉम ज्वाइंट फैमिली सिस्टम, सब्सटेंशिएट. And I'm talking on the second aspect, thinker's overdose. Substantiate. What is India is moving from joint family to the nuclear family. You know what is the, what will be the answer of many people? They will start as per IP Desai, so and so. As per AM Shah, so and so. As per Pauline Kolinda, so and so. In this way, five thinkers they will quote, and this will be the answer. And what they will justify, that IP Desai said, no, there is structural increase in nuclear family, but functionally they are joined. In the same way, they will be quoting AM Shah. It's a household concept. Family is either moving towards the nuclear or joint, depending upon the stage of progression or regression. So such answers will be there. Now this does not fulfill the need of the question. Questions mein need kya hona chahiye aapka? Family ke kitne aspects honge, us par aapko baat karna hai. Like political aspects. Earlier a patriarch was there. Earlier a patriarch was there, and because of the customs and traditions, he was giving his power, getting his power to make the rules for the family or to allocate the works. Now political aspect, the family is more like democratic. An individual is regarded in as a decision maker only on the basis of merit or expertise he or she has acquired. So this is the change. You have to hit the content. In the same way, in the economy, division of labor was based on age and gender. So if you are higher in the age, you'll be getting higher jobs in the family. If you are male, then you will be getting higher status and job. If you are female, you will be getting lower status. This was the. Now again in economic sphere, there is merit based, and both husband wife, they are earning and they are having the equal status in this family. Cultural aspects may be same. The pale tak commonality of consciousness, everybody was equal. Ek khana banta tha, sabko khana hai. Now different people can order different food like Zomato, Swiggy se. These are the nuclear family aspects, and you have to incorporate these points to score well in the examination. So what happens in that sociology, one has to fulfill the need, not just to overdose with the thinker. Thinkers will come later to legitimize your arguments, but it cannot be the sole basis of your answer. So isko thoda sa aap log dhyan dena. Maine isme galti kar rakha tha last time. What happened is that paper 2 question was ki what do you understand by federalism. Federalism ka means hai you have to go for the division of power. I quoted Manuel Castle, pluralistic theory, saying that the power is distributed among the people, and that is federalism. Power is not concentrated in one hand, it is concentrated in people. For example, in Bihar, liquor ban happened because women of the Bihar demanded from the state, and in this way they asserted their power. So such division of power is kind of a federalism for me. Aisa likha tha. Now Manuel Castle, this is like a very artificial answer. I have to explain the feature of federalism, written constitution, flexible, rigid constitution, judiciary is a supreme adjudicator of justice. Everything you have to write the features and then go for the explanation.
So one has to fulfill all the demands of the questions to face the mark. So first is the content has to be very specific, not the general one which we are reading. Second, don't go for the overdose of thinkers. Thinkers will come only when they are allowed to come. Don't force them. And third, many of you have must have heard the toppers. They were saying, they used to say, I could not write many thinkers in paper two, but still I could manage the marks. I could get the higher marks only because they wrote the relevant points. And then the thinkers will add to the value. But thinkers cannot supplant, especially in the second part of the syllabus. First part of the syllabus, which is based on the thinker, वहाँ पर तो everybody will be able to quote in this way. Like G.S. Ghurye ने क्या बोला? Everybody will be able to write. Karl Marx, Emile Durkheim, even Hegel तक लोग लिख देंगे कि क्या बोला था उन्होंने. So वहाँ पर तो करना, वो तो कर लोगे. फिर बाकी parts में इतना ज़्यादा worry नहीं करना, आपका main content fail हो जाए, उसमें ध्यान रखना है. ठीक है, उसके बाद क्या करना है? ये दो एस्पेक्ट हो गया. उसके बाद आई वुड लाइक टू से कि प्रेजेंटेशन पर ध्यान देना है. यू नो फर्स्ट जब मैंने लिखा था ना लास्ट ईयर 2020 में, माय एंटायर एसे वाज इन पैराग्राफ बिकॉज समबडी टोल्ड मी दैट इन ऑप्शनल एक्सपर्ट्स चेक द आंसर्स एंड दे आर फ्रॉम द स्टेट यूनिवर्सिटीज एंड दे आर यूज्ड टू दिस फॉर्मेट. सो वन शुड राइट इन पैराग्राफ. What happens is that it looks like a very long 70-page essay. Your entire booklet will look like a 70-page essay. Nobody wants to read each and every line. And in this format, the presentation one, there is another issue with the content. If you start writing, you will be writing introduction, then you will be writing three paragraphs, and then conclusion. You know, in three paragraphs, what will you do? You will write just two points and very commonsensical points and with the example, very commonsensical example. So content will not be sufficient to give you the marks. But if you come down in a pointers format, like if you give the subheading and then go proceed, subheading and then proceed, you will be covering at least 4 points. So what is the need? That you have to work on the presentation, and presentation will help you to write more content. तो एक जो 10 markers है ना, राइट एटलीस्ट 4 points. प्लीज 4 points से कम नहीं लिखना, नहीं तो फिर मार्क्स नहीं देगा वो. तो इन 10 markers ऑलवेज गो फॉर राइटिंग 4 points एटलीस्ट, नो मैटर वॉट. इंट्रोडक्शन कंक्लूजन देना ही देना, बट राइट 4 points. वो पैराग्राफ में 2 ही points में निकल जाता है, तो इसको ध्यान देना. अगर इवन इफ यू आर कंफर्टेबल विद पैराग्राफ, जस्ट राइट 4 points इन पैरा. एंड देन इन 20 marker you have to take care of the presentation a lot. It is a 4-page answer. Aur first se 4 tak jaate jaate examiner will like ab khatam karo isko. Aur what happens is that if you start in para na, you will lose the tone itself. To wo questions ko bhi comprehend nahi karenge. So what can you do is that just make the introduction, pick up the first part of the question. Like there was this question, let me tell you, multi-dimensional aspect of sociology with other subjects. It was like what multidisciplinarity badh rahi hai. Sociology is having the connection with other subjects. So explain in this regard. Ye wala questions hai. Now if you start paragraph mein, ye kafi lengthy sa ho jayega. To isko to bilkul pointers mein dali sakte hain. So what you can do ki pehle aise dale sociology with history. और इसमें क्या किया रहा, इसमें टेबुलर बनाया और यहाँ पर 2 differences दिखा दिए, एंड देन कन्वर्जेंस यहाँ बना दिया. कन्वर्जेंस में 3 points बता दिया. ठीक है, तो इस तरह से करके सोशियोलॉजी एंड हिस्ट्री बन गया. वो क्लियरली इसको देख लेगा कि ओके डिफरेंस ये है एंड कन्वर्जेंस ये है. अब कन्वर्जेंस में पॉइंट्स क्या लाओगे, फिर वो कंटेंट पर काम करना है. तो सोशियोलॉजी हिस्ट्री में क्या आएगा, नॉर्मली ब्रिंग नॉवेल्टी. आपको थोड़ा अपने पर वर्क करना होगा कन्वर्जेंस में. लेट मी टेल यू कहाँ पर कन्वर्जेंस हो रहा है. हैव यू हर्ड द रामचंद्र गुहा, उनका आता ना एक बुक द फ्री इंडिया, लाइक क्या नाम है, सोशोलॉजिकल स्टडी ऑफ फ्री इंडिया. रामचंद्र गुहा इज ए हिस्टोरियन, बट ही यूज द सोशोलॉजिकल परस्पेक्टिव टू स्टडी फ्री इंडिया. सो वॉट हैपन्स इज दैट सोशोलॉजी इज प्रोवाइडिंग द थियरी फॉर द हिस्टोरियंस टू स्टडी द इवेंट्स एंड ब्रिंग आउट द मीनिंग. सो इन दिस वे रामचंद्र गुहा, ये बहुत ही नोवल डायमेंशन है. सो यू हैव टू रीड दिस. दिस अनदर वन
since it is giving typology, it is making differentiation in the history itself. For example, Bipin Chandra is called to be Nehruvian historian. So such points, until unless if you don't bring, the marks won't be there in the answer set. In the same way, the convergence between the sociology and political science, you will be reading a lot, like somebody will tell political science read behavior of the political institutions, whereas sociology reads the behavior of the entire political gamut. It is more oriented with the rules, regulations, and it is sociology is more oriented in other aspects of the society. ऐसे ऐसे points आएगा. Convergence में भी same होगा क्योंकि दोनों political वाले पढ़ते हैं. But one must be mindful of the fact that sociology has given two perspective. One is the feminism, and another is the conflict theory. And both this theory are being used by the political scientist. These theories are of sociology and are being used by the political scientist. So if you write these points, you will be getting higher marks, which I did this time. Like I was totally prepared for the content. मतलब था कि मैंने पढ़ लिया था सब कुछ, ऐसा था कि दिमाग में क्या आ गया है कि नॉवेल पॉइंट तो लिखूंगा. तो हमारा में क्या होता ना, वी गो फॉर द डुप्लीकेशन, और डुप्लीकेशन के कारण क्या होता, फिर पैरा में भरते रहते हैं वही चीज़ें कहानियों की तरह. उसको अवॉइड करना है. बी बोल्ड इनफ, अगर कंटेंट है तो आप बोल्ड बनोगे, देन यू विल बी राइटिंग इन द पॉइंटर्स फॉर्मेट, डायग्राम वगैरह बना के ताकि दिखाओगे, यू विल बी शोइंग द आंसर. हमारा फोकस सोशियोलॉजी में, क्योंकि हम प्रिपेयर नहीं होते हैं, तो ये होता है कि पेजेस भर दो बस, और वो पेज भरने में चला जाता है. नहीं, उसको अवॉइड करना है. यू हैव टू स्टडी, यू हैव टू ब्रिंग द कंटेंट. तो ये वाली चीज़ें होगी. नाउ उसमें भी एक और चीज़ है, सिलेबस में कहाँ पर फोकस करना है. इफ यू लुक एट द सिलेबस, मैनी इंस्टीट्यूट और मैनी टीचर्स, दे फोकस ऑन द फर्स्ट पार्ट ऑफ इट, इमर्जेंस ऑफ सोशियोलॉजी इन पेपर वन, देन द थिंकर्स एंड देन द फैमिली. यहाँ पर सबसे ज़्यादा फोकस जाएगा. यू नो इंटायर क्लास इट विल बी रेस्ट्रिक्टेड टू दिस सेक्शन, द थिंकर्स, मैरिज और फैमिली एंड इमर्जेंस ऑफ सोशियोलॉजी. बट द क्वेश्चंस आर बेसिकली कमिंग फ्रॉम वर्क, पॉलिटी, वो वाली चीज़ें. तो ठीक है, तो इनको कवर करना है, इनको ज़्यादा हिट करना है, और इन वाले क्वेश्चंस को आप अटेम्प्ट करोगे ना, तो आपको मार्क्स भी ज़्यादा मिलेगा. लेट मी टेल यू व्हाई. बिकॉज द थिंकर्स पार्ट, द कॉपी चेकर इज़ वेरी वेल वर्स्ड, वो बचपन से पढ़ता आया है और पढ़ाता आया है. सो व्हेन यू टेल हिम द कंसेप्ट ऑफ कार्ल मार्क्स, ही नोज मोर देन व्हाट यू नो एट द ग्रेजुएशन लेवल. सो टेंडेंसी है कि एक्सपेक्टेशन रहता है. But in this aspect, this analytical, answers will be different and you have the liberty to go in your fashion. और यहाँ पर क्या है कि आप अपना novelty भी दिखाते हो, अपनी creativity भी दिखाते हो. तो इन वाले questions को attempt करोगे, you will be getting more marks than the others. And it is a proven fact, because बहुत सारे toppers बोले हैं, they have concluded it objectively that when they have attempted those questions which are current affairs in nature, they have faced them more marks than those which are very starting in the nature. तो इन वाले चीज़ों को norm, छोटे छोटे norms हैं ये. आपको पता नहीं होता है, आपको लगता है आठ questions हैं, आठों बराबर हैं, तो let me attempt जो जो ये वाली चीज़ें हैं. But be mindful, आप वो वाले questions attempt करोगे जो analytical होते हैं, you will be getting more marks. Another one is sociological language. There was a question in 2020, how MSP, it is fourth aspect, why MSP is not leading to the development of the rural areas. This was the question. You know what I did? GS ka answer likhaya tha MSP ka. Kyunki pata hi nahi na, we have not studied MSP for the rural areas. Na? Kahan pa padhe hum? We have not studied MSP, but kya karenge? We have studied in the GS, to pahla hit karega ke chalo, explain what is MSP. फिर ये बताएंगे कि फिजिकल डेफिसिट इसी में चला जाता है, लाइक द गवर्नमेंट इज इनकरिंग फिजिकल डेफिसिट एमएसपी, सो नॉट विलिंग टू स्पेंड ऑन अदर फैक्टर्स. फिर उसके बाद एजिटेशन होता है, तो रूरल एरियाज में फ्रिक्शंस होते हैं, डिस्प्यूट्स होते हैं. एमएसपी गोज टू द बिगर फार्मर्स देन द स्मॉलर फार्मर्स, सो इट इज ब्रिंगिंग इनइक्वालिटी. ऐसे ऐसे आंसर्स लिखा था, बट दिस इज नॉट अ सोशियोलॉजिकल लैंग्वेज. क्या चल रहा है, ये लग रहा है कि जीएस के आंसर्स लिख के आया है.
सो यू वॉन्ट बी गिवन मार्क्स फॉर इट. तो आपको सोशियोलॉजिकल आंसर्स लाने होंगे. और सोशियोलॉजिकल आंसर्स में क्या होता है, लैंग्वेज में क्या होता है, आपको थिंकर्स के वो जो स्टेटमेंट्स होते हैं ना उसको यूज करना होगा. लेट मी गिव यू जस्ट टू और फोर स्टेटमेंट्स जो आप हर क्वेश्चन में यूज कर सकते हो. अब मैं बताऊंगा कि मैंने यूज भी कैसे किया था. वन इज द चेंज इन मोड ऑफ प्रोडक्शन. चेंज इन मोड ऑफ प्रोडक्शन मैंने एक ही आंसर में सारे यूज कर लिया था, तो वही आंसर मैं बताऊंगा कि कैसे मैंने करा था. ये किसका बताया हुआ है चेंज इन मोड ऑफ प्रोडक्शन, कार्ल मार्क्स. सिंपल, ये तो बिल्कुल सोशियोलॉजिकल लैंग्वेज है. सेकेंड इज स्पेशलाइज्ड डिवीजन ऑफ लेबर. डिवीजन ऑफ लेबर एम आई दरखाइम. थर्ड इज लीगल रैशनैलिटी. ये किसका कहा हुआ है, वेबर, मैक्स वेबर. गेटिंग इट. फोर्थ मोबिलिटी. फिफ्थ सेकुलराइजेशन. ऐसे करके जाना. अब इसका यूज बताता हूं कि कैसे होता है. द क्वेश्चन वॉज ना द यूज ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी इन डीलिंग विद द चैलेंजेस ऑफ कोविड 19. अब इसके आंसर्स कैसे लिखोगे. इफ यू आर आस्क द क्वेश्चन कि यूज ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, इट इज अ 20 मार्कर इन टैकलिंग द चैलेंजेस ऑफ COVID-19. अब थिंक फॉर अ वाइल. नाउ यू हैव नॉट स्टडीड एनीथिंग लाइक दिस इन योर पेपर. सोशियोलॉजी के किसी भी बुक्स में यू हैव नॉट स्टडीड इट. इनफैक्ट आपने साइंस एंड टेक तो पढ़ते भी नहीं है. वी डोंट स्टडी साइंस एंड टेक. एंड सम हाउ इफ यू गेट टू द पेजेस ऑफ नितिन सांगवान सर का बुक का जो है, तो यू विल बी हैविंग सम आइडिया साइंस एंड टेक क्या है, बट दैट वॉन्ट बी एनफ टू एड्रेस दिस क्वेश्चन. एंड इट इज़ अ 20 मार्कर, तो ये तो अलग ही लेवल पर है. तो यहाँ पर कैसे लिखेंगे, अगर हम लिखेंगे ना अगर नॉर्मली, तो व्हाट आई डिड इन 2020 विद MSP यहाँ पर भी होने लगेगा कि जनरल स्टेटमेंट्स आएंगे फिर लाइक GS आंसर्स विल बी राइटिंग और इसमें मार्क्स नहीं मिलेगा. लेट अस सी इन दिस फॉर्मेट. चेंज इन मोड ऑफ प्रोडक्शन. सो व्हाट साइंस डिड, मोड ऑफ प्रोडक्शन में कैसे चेंज हुआ. मैन्युफैक्चरिंग चीज़ें क्लोज हुई, सर्विस सेक्टर की चीज़ें आगे बढ़े. सो डिजिटल मोड ऑफ प्रोडक्शन स्टार्ट हुआ. एजुकेशन एड टेक हो गए, फिर उसके बाद हेल्थ टेलीमेडिसिन हो गया. सो देर वॉज चेंज इन मोड ऑफ प्रोडक्शन फ्रॉम द फैक्ट्री सिस्टम टू द डिजिटल सिस्टम, फ्रॉम वर्क फ्रॉम होम इंस्टेड ऑफ वर्क इन द फैक्ट्री. सो साइंस एंड टेक्नोलॉजी अलाउड चेंज इन मोड ऑफ प्रोडक्शन टू कोप अप विद द चैलेंजेस ऑफ COVID-19. दिस इज अ सोशियोलॉजिकल लैंग्वेज. ऑलराइट, कुछ नहीं करा, बस उसको डाल दिया. स्पेशलाइज्ड डिवीजन ऑफ लेबर, इट वाज गिवन बाय एमाल दरखियम. सो व्हाट हैपेंड इज दैट दोज हु आर वर्किंग इन द MNCs एट द हायर लेवल, दे केप्ट ऑन वर्किंग. दे वर अलाउड टू वर्क फ्रॉम होम, बट दे केप्ट ऑन वर्किंग. एंड दोज हु आर वर्किंग इन द इनफॉर्मल सेक्टर्स ऑफ द सोसाइटी, दे वर अलाउड टू स्टे एट द होम इन आइसोलेशन. And this led to the specialized division of the labor. Those who were working, they were able to maintain the GDP tempo of the economy. And earning of that could be given to the other sections of the society. So this led to the specialized division of the labor. Science and technology. How? Because सारे कुछ zoom से, yes, इस तरह से digital mode से produce होता रहा. जिसको digital में knowledge था, they were able to earn the economy. Jo digitally handicapped the, they were not able to earn in the economy. So in this way, specialized division of the labor happened. So is wale language mein legal rationality. What happened is that when COVID-19 came, you know, we had a tendency to start praying to God. Then there were a lot of fake news. People lost the trust in the government. The government kuch nahi kar rahi hai, bakwas hai. तो लीगल रैशनैलिटी क्या होता है, यू अधेयर टू द रूल्स एंड रेगुलेशंस. पर कहीं लूट नहीं हुआ, नो बडी वेंडलाइज द शॉप्स, नो बडी लूटेड समथिंग, कहीं पर मर्डर वर्डर स्टार्ट नहीं हुआ था. वाई, बिकॉज गवर्नमेंट थ्रू द डिजिटल एप्स, सोशल मीडिया एप्स, थ्रू द डिजिटल प्लेटफॉर्म्स,
they made the speeches, they promoted the rules, created the awareness, Arogya Sethu digital app aaya, तो उसमें गवर्नमेंट पर जो डिपेंडेंस था, ट्रस्ट था, वो बना रहा. तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी अलाउड द लीगल रैशनल अथॉरिटी टू वेस्ट देयर अथॉरिटी ओवर द पीपल इवन इन द कोविड टाइम, इवन इन द आइसोलेशन, थ्रू दिस एंड दिस एंड दिस. तो इस तरह से लीगल रैशनलिटी प्रमोटेड रहा. तो इन चीज़ों को रखना है. मोबिलिटी कैसे रहा? मोबिलिटी इन द सेंस कि डिजिटल फॉर्मेट में बताया मोबिलिटी कैसे रहा. वैसे ही सेकुलराइजेशन, वी वेयर स्टूपिंग डाउन टू द लेवल ऑफ कस्टम्स एंड ट्रेडिशंस. क्योंकि होता ना कि जब भी क्राइसिस आता है, वी टेंड टू मूव टू द प्रीमोडियल सिस्टम, जहाँ पर हम अपने भगवान को पूजा करते हैं एंड ऑल एंड ऑल सब कुछ करते हैं. बट क्योंकि हम टेलीविजन्स और वगैरह पर सब कुछ देखते रहे कि कैसे साइंस एंड टेक हॉस्पिटल्स में फाइट कर रहा है, हमारा जो माइंडसेट था सेकुलर माइंडसेट वो बना रहा. एंड देन अटैचमेंट टू द अदर सेक्शंस ऑफ द सोसाइटी कि बाकी लोग कैसे कोप अप कर रहे हैं, तो उसमें हमारा जो अपना फ्रेटर्निटी द ब्रदरहुड था वो मेंटेन रहा. तो इसलिए सेकुलर रहे हम, स्टूप डाउन टू द कस्टमरी ग्रुप्स में नहीं हुए. तो दिस लेड टू दिस. सो कुछ कंटेंट है नहीं, बट यू मेड अ सोशियोलॉजिकल आंसर आउट ऑफ इट जस्ट बाय दिस फोर. अब ये वाला गांव पर कम करो, एमएसपी वाले में. एमएसपी डज नॉट अलाउ चेंज इन मोड ऑफ प्रोडक्शन. फ्यूडलिस्टिक इकोनॉमी है वेयर द बिग फार्मर्स आर गेटिंग द एडवांटेज ऑफ एमएसपी and preventing the smaller farmers from getting a good machinery in form of tractors, use of the materials like the raw materials, fertilizers and all, wo karne nahi de raha. To change in mode of production nahi ho raha hai. Still the colonial mode of production or feudalistic mode of production is happening, not the capitalist mode of production for the smaller farmers. So MSP is creating hindrance in change in mode of production. Ye wala chahiye, theek hai. A specialized division of labor nahi ho raha MSP ke karan se. क्योंकि उस इट इज़ नॉट, इट इज़ काइंड ऑफ अ चक्रव्यूह. इट डज नॉट इंक्रीज द इनकम ऑफ द फार्मर. इट जस्ट लेट्स देम बी कंफर्टेबल इन द प्लेस दे आर. यस, सब्सिस्टेंस टाइप में है. तो वो कोई एफर्ट नहीं लगाता. नोबडी वांट्स टू इंक्रीज देयर इनकम आउट ऑफ एग्रीकल्चर. सो जो जो कर रहा है वही करता रहता है. सो दिस इज काइंड ऑफ यू नो मैकेनिकल सोलिडरिटी गिवन बाई एमाइल दर्कियम. एवरीबडी इज डूइंग द सेम थिंग, सिमिलर थिंग्स. ये स्पेशलाइज डिवीजन को रोक रहा है बिकॉज एमएसपी हटेगा, मार्केट फोर्सेस आएंगे. सो दे विल बी इन्वेस्टिंग इन द कैपिटल एंड देन इट विल लीड टू द हायर जनरेशन ऑफ इनकम एंड डिफरेंशिएशन. सो दिस इज प्रिवेंटिंग लीगल रैशनैलिटी. एमएसपी हैज बीन स्टूप डाउन फ्रॉम लीगल रैशनल डोमेन टू कस्टमरी डोमेन. अब इसको हटाने की बात होती है, पीपल कम आउट ऑन द स्ट्रीट एंड स्टार्ट प्रोटेस्टिंग अबाउट इट एज इफ इट इज एंड इन इटसेल्फ. तो वो लीगल नहीं, अब कस्टम्स बनने लगा है. व्हाट इज लीगल रैशनल? कस्टम्स क्या होता है? इट कम्स आउट फॉर सम स्पेसिफिक रैशनैलिटी एंड इट इज प्रैक्टिस ओवर अ नंबर ऑफ इयर्स एंड देन द रीजन फॉर इट्स इमर्जेंस इज रिड्यूस्ड एंड इट्स प्रैक्टिस बिकम द फेस वैल्यू इटसेल्फ. तो वो कस्टम्स बन जाता है और ये एमएसपी भी कस्टम्स बनने लगा है. तो ये वाली इशू है. मोबिलिटी नहीं होती क्योंकि सबके सब वहीं पर है. तो आपके जो आंसर्स होने चाहिए ना वो इसी फॉर्मेट में होने चाहिए. अब इसके बहुत सारे टर्म्स हैं, मैंने तो बस पांच बताया है. इसके बहुत सारे टर्म्स हैं जो सोशियोलॉजिकल हैं. तो व्हेन यू रीड द बुक्स ना, जैसे इनका है जीएस मीड का है, जीएस मीड का है आई एंड मी, जनरलाइज्ड अदर एंड सिग्निफिकेंट अदर्स. तो अपने किसी भी चीज़ों में आप इनका लैंग्वेज लिखोगे जब भी एक इंडिविजुअल पर क्वेश्चन आता है कि दिस इंडिविजुअल वाई डिड इन दिस फॉर्मेट, तो इसमें यूज़ कर लो जीएस मीड का. बिकॉज ही वाज मोर इन्फ्लुएंस्ड बाय द जनरलाइज्ड अदर्स, दैट्स व्हाई ही वाज एक्टिंग एज पर द सोसाइटी एंड इन दिस वे ही लेड टू द कन्फॉर्मिटी इन द हैपनिंग ऑफ द सोसाइटी. तो जो पॉलिसीज होता है ना, वाई पॉलिसी पैरालिसिस ऑकर्स और पॉलिसी परपेचुएट्स इन इंडियन सोसाइटी, बिकॉज वी आर मोर गाइडेड बाई द जनरलाइज्ड अदर्स बिकॉज वी अधेर एवरीबडीज रूल्स एंड रेगुलेशंस. फिर चेंजेस कैसे आता है? महात्मा गांधी, वो अपने रूल्स में आता है, लेकिन आई एंड मी कंसेप्ट है ना, आई एंड मी. तो महात्मा गांधी वॉज आई, ही वॉज द फोर्स ऑफ चेंज इन द सोसाइटी. तो अगर वैसे क्वेश्चन है तो आई, अगर कोई पॉलिसी आए कि कुड एम जी नरेगा ब्रिंग द चेंज इन द रूरल इकोनॉमी, तो एम जी नरेगा को आई एस्पेक्ट बता दो. अब जीएस मेड, इट हैज पोटेंशियल.
आई एक्सपेक्ट है सिग्निफिकेंट चेंज है। अब कैसे लगेगा कि हमेशा गांव में ये होता है कि किसी को लीगल राइट्स नहीं है वर्क करने का, बट दिस इज द ओनली पॉलिसी विच इज ब्रिंगिंग लीगल राइट्स, इट इज ब्रिंगिंग चेंज, इट इज द आई एक्सपेक्ट ऑफ द सोसाइटी, इट इज नॉट अधेरिंग टू द कस्टम्स और वट इज प्रिवेलिंग इन द सोसाइटी इज ब्रिंगिंग चेंज इन द वन, सो अधेरिंग टू चीज मीज आई एक्सपेक्ट। तो इस तरह से थोड़ा सा उसमें जाओ, कंक्लूजन में भी जाओ, जैसे टालकट पार्सन्स का है ना, कि सेल्फ एडजस्टमेंट एंड सेल्फ मेंटेनेंस आर द क्राइटेरिया ऑफ सोसाइटी टू सस्टेन। तो कभी भी वॉयलेंस कम्युनलिज्म ये सब क्वेश्चंस आते हैं तो यू कैन एंड विद द टारगेट पर्सन कि सेल्फ मेंटेनेंस एंड सेल्फ एडजस्टमेंट आर द फीचर्स ऑफ द सोसाइटी, सो नो मैटर व्हाट लॉ एंड ऑर्डर एंड वायलेंस ऑकर्स सोसाइटी विल ऑलवेज कम आउट विद द न्यू फॉर्म्स ऑफ लॉ टू मेंटेन द इक्विलिब्रियम एंड देयरफॉर विल बिकम अ सोशल सिस्टम इन इटसेल्फ। तो ऐसे एंड करोगे, तो दीज आर द पॉइंट्स, मतलब इतना आपको थोड़ा एफर्ट। अब डिफरेंस फील हो रहा है ना, एक क्वेश्चन ऐसे था कि अर्बन एरियाज आर नथिंग बट द डुप्लीकेशन ऑफ द रूरल एरियाज, ये क्वेश्चन था इस बार का, 20 marker था, अर्बन एरिया इज नथिंग बट द डुप्लीकेशन ऑफ द रूरल एरिया। तो अब इसमें क्या ना कि लोग कैसे सब कुछ उसके पॉइंट्स पर बोलना है आपको, पॉलिटिकल एस्पेक्ट पर, इकोनॉमिक एस्पेक्ट पर, कल्चरल एस्पेक्ट पर, कि कैसे डुप्लीकेशन है। अब इसमें जब वो एक्सपेक्ट कर दिए तो सब्सटेंशिएट करना है, क्योंकि इस वाले क्वेश्चन में ना सब ये वाले लिखने लगेंगे, फैमिली वाले में थिंकर्स का नाम लिखेंगे क्योंकि दे नो द थिंकर्स, लेकिन वहाँ पर फीचर्स को एड्रेस नहीं करेंगे। यहाँ पर क्या है, दे विल एड्रेस द फीचर्स क्योंकि उनको थिंकर्स समझ में ही नहीं आएगा, पॉको का आएगा कि वो रूरल अर्बन एरियाज आर द टू साइड्स ऑफ द सेम कॉइन, तो वैसा वैसा लाइन्स लिख देंगे लेकिन जो है वहाँ पर फंस जाएंगे। अब मेन क्या है, इसमें सब्सटेंशिएट करने के लिए आपको स्पेशल नॉलेज लाना होगा जो कि आपको एमए वाले में है। इसमें क्या आता, जगन्नाथन हल्डर दे डिड द कलकत्ता स्टडी एंड देन फाउंड दैट पीपल माइग्रेट फ्रॉम रूरल टू अर्बन एरियाज एंड दे लिव इन द सेम विसिनिटी सो दैट दे कैन सेंड द इन्फॉर्मेशन बैक टू द विलेज, तो इसलिए साथ में रहते हैं। दे वॉन्ट द चिल्ड्रेन टू बी सोशलाइज्ड इन द नॉर्म्स दे हैव बीन ब्रॉट अप, सो दैट्स वाई दे लिव इन द क्लोज वेसिनिटी। और वो जब क्लोज वेसिनिटी में रहते रहते वो उनका पूरा ओरिएंटेशन अर्बन एरियाज में भी रूरल जैसा हो जाता है। सो दिस इज द, इट वॉज डन बाई जगन्नाथन हल्डर। अब ये पॉइंट्स लिखोगे आप ना तो कोई मार्क्स नहीं काटेगा, एवरीबडी विल अवॉर्ड यू, बट ये पॉइंट्स मिलेंगे नहीं बुक में आपको, इधर सिंपल वाले बुक्स में। तो आपको इतना करना पड़ेगा, वी आर टेकिंग सोशोलॉजी एज अ वेरी जनरल स्टडी, कुछ कुछ चीज़ें यूट्यूब पर कोई भी मतलब उठ के खड़ा होकर समझा देता है और हमें लगता है कि वह क्या बात कर रहा है, बट दे आर नॉट टॉकिंग एनी सोशोलॉजिकल टर्म्स और सोशोलॉजिकल इमेजिनेशन, दे आर जस्ट टेकिंग अस टेलिंग अस द कॉमन सेंसिकल नॉलेज। जीएस की चीज़ें लाके सोशोलॉजी के नाम पर बता के चले जाते हैं और फिर हमारा स्कोर नहीं आता है, एंड वी से कि क्यों नहीं आ रहा है, बिकॉज वी आर नॉट राइटिंग द सोशोलॉजी, वी आर राइटिंग द नॉर्मल थिंग। सेम वॉज द एन के बोस स्टडी, यहीं पर उन्होंने भी किया था, एक विलियम वाइट का स्टडी था, शायद वाइट नहीं तो कोई और था, आगरा में उन्होंने स्टडी किया था, आगरा में बताया था कि कैसे क्लोज नीट एक मोहल्ले में रहते हैं। तो ऐसे ऐसे लिखना है आपको, पूरे पॉइंट्स बताने हैं आपको, इतना अंडरस्टैंडिंग लाना है। इंडिया हम, मैं जब लास्ट ईयर में था 2020 में, सो आई फेल्ट लाइक कि देर आर नॉट मैनी थिंकर्स इन इंडियन सोसाइटी, क्योंकि घुरिये और श्रीनिवास और ए आर देसाई मेंशन है और बाकी तो कभी मिलते ही नहीं है नोट्स में, बट जब आप धीरे धीरे पढ़ोगे यू विल बी रिमेम्बरिंग कि बहुत से चीज़ें हैं। स्लम्स पर था नीता बोरा का कहा हुआ है एक चीज़, योगेंद्र सिंह ने कहा है कि दे आर यूज एज ए वोट बैंक पॉलिटिक्स, उनका कुछ काम नहीं होता, बस वोट डालने जाते हैं स्लम्स के लोग। नीता बोरा ने कहा क्योंकि हाउस होल्ड, मतलब क्या होता है कि हाउस के रेंट इतने हाई हैं कि लोग वहाँ पर जाके स्टे कर जाते हैं और फिर वो डिंजी प्लेसेस में रहते हैं, उनका सब कुछ सोशल इकोनॉमिकल पॉलिटिकल डायमेंशंस में डिप्रिवेशन स्टार्ट हो जाता है। घनश्याम साहब ने भी ऐसा बोला है। तो जब इस तरह से जाओगे ना, इतने कंटेंट लेकर आओगे तो मार्क्स अपने आप आएगा। तो यू नो कि कहाँ पर फिल करना है आपको वर्ड, इन चीज़ों में फिल करना है, फिर अपने आप आपका कॉन्फिडेंटली आंसर आएगा, फिर पैरा में नहीं आएगा, फिर पॉइंट्स में आएगा, क्योंकि यू हैव सो मेनी पॉइंट्स। इफ़ यू आस्क पबेट पीपल ना, इफ़ यू आस्क एंथ्रोपोलॉजी पीपल, द राइट इन पॉइंट्स, क्योंकि इतना रटे हैं पॉइंट्स ना कि उनको बात तुरंत निकलता है। और हमारे सोशोलॉजी में पीपल राइट इन लेंदी लेंदी, इतने इतने में एक पॉइंट इतने पैराग्राफ में रहता है, आप पूरा पढ़ लो लगेगा जनरल टर्म्स में लिखा हुआ है। तो इन चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान में देना।
मैं आई विल बी टेलिंग द बुक लिस्ट मैंने क्या किया था. हरलंबस एंड हॉलबर्न ब्लू वाली है. हरलंबस एंड हॉलबर्न ठीक है. इसमें मैंने चैप्टर 0, 1, 2, 3, 4, 6, 9, 14, 15 ये पढ़ा था. देन आई स्टडीड नितिन सांगवान. देन आई स्टडीड MSO 4, 3, ESO 13. This was my major criteria. मतलब मैंने यहां से content उठाया था. And I will be telling you कि मैं करता कैसे था. मैंने ऐसे ऐसे पॉइंट्स बना के रखता था. जैसे वो बताया ना कि विलेज रूरल एरियाज स्ट्रॉन्गर इन ट्रेडिशन एंड रेजिलियंट, तो इसको मैंने इस तरह से नोट्स बना के रखे थे. इसमें क्या क्या मैंने यस करा और सारे थिंकर्स को एक जगह ला दिया जहाँ से मैं बुक्स में पढ़ता था MSO वगैरह में. तो यहाँ पर लुई डुमोंट ने क्या बोला था, लुई डुमोंट, बेस्ड ऑन प्योरिटी एंड पॉल्यूशन जो विलेजेस में अभी भी हैं तो वहाँ से सेग्रीगेशन होता है. सो यस देयर आर फैक्शंस इन द सोसाइटी इन द रूरल एरियाज. फिर उसके बाद ए आर देसाई ने क्या बोला था कि चेंज इन मोड ऑफ प्रोडक्शन जब तक नहीं, क्या बोला था कि लैंड ओनिंग क्लास दे आर द कंट्रोलर एंड एज लॉन्ग एज दे आर द कंट्रोलर देयर विल बी फैक्शन इन द सोसाइटी. सो ए आर देसाई ऐसे करके. फिर वहाँ पर मैंने बनाया था IP देसाई, क्योंकि फंक्शनली ज्वाइंट फैमिली हैं तो फैमिली का स्ट्रांग होल्ड होगा एंड इट विल लीड टू. तो डायमेंशन देख रहे हो आप, ये मोड ऑफ प्रोडक्शन है, ये प्योरिटी एंड पॉल्यूशन है, ये फैमिली है. फिर उसके बाद एंडोगैमी पर आएगा, अनटचेबिलिटी पर आएगा, और फिर जेंडर पाएगा, सरपंच पति. तो इस तरह से मैंने नोट्स में बना के रख दिया. आपको भी इस तरह से बना के रखना कि एक ही बार में इतने सारे चीज़ें आ जाएं तो आपके कंटेंट हो जाएंगे. फिर उसी के बाद मैंने नो भी किया कि नो भी नहीं, मतलब देर आर नो फैक्शंस इन द सोसाइटी. वाई योगेंद्र सिंह वॉट ही सेड, मॉडर्नाइजेशन ऑफ इंडियन ट्रेडिशन. सो विलेज आर ऑल्सो गेटिंग मॉडर्नाइज. और मॉडर्नाइजेशन में क्या होता है, यू अधेयर टू द रूल्स एंड रेगुलेशंस. तो वहाँ पर कोई फैक्शन नहीं है, सारे इन द आईज ऑफ लॉ दे आर ऑल इक्वल. तो वहाँ पर कोई फैक्शन नहीं है. उसी तरह से एंद्रे बेते ने कहा था क्लास कास्ट एंड पावर नेक्सस. वो वेबर को बात किया था. तो एंद्रे बेते उन्होंने बोला था कि नेक्सस है एंड नेक्सस के कारण एवरीबडी इज इक्वल. सिरीपुरम स्टडी. तो ऐसे ऐसे आपको नोट्स बनाने पड़ेंगे. दीपांकर गुप्ता ने कहा था कि विलेज वॉज नोन ओनली बिकॉज ऑफ टू क्रेडेंशियल, वन इज द कास्ट, वन इज एग्रीकल्चर, एंड बोथ आर लूजिंग देयर फुटप्रिंट इन विलेजेस. तो विलेज रहा ही नहीं. तो इन तरह से आप जब भी पढ़ोगे ना, इस तरह से नोट्स बना के रखना आप, क्योंकि ऐसे सिंपल बनाओगे तो नहीं याद रहेगा. और इतने ज़्यादा एक टॉपिक पर थिंकर होते हैं तो इस तरह से फ्लो चार्ट बनाना, हब एंड स्पोक, ताकि एक डायमेंशन में आपको 5-6 थिंकर दिमाग में आ जाए. और थिंकर के पीछे हमेशा एक बेसिस होता है. मैं योगेंद्र सिंह कैसे याद किया, क्योंकि मॉडर्नाइजेशन हो रहा है विलेजेस में तो योगेंद्र सिंह आ रहे हैं. ऐसा नहीं कि योगेंद्र सिंह के कारण मॉडर्नाइजेशन आ रहा है. पॉल्यूशन एंड प्योरिटी वाला है तो लुईस डुमोंट आया है. चेंज इन मोड ऑफ प्रोडक्शन है तो ए आर देसाई आए हैं. तो इस तरह से चीज़ों को याद करना. थिंकर से कंसेप्ट पर मत जाना, कंसेप्ट से थिंकर पाना. जब आप कंसेप्ट पकड़ लोगे ना चेंज इन मोड ऑफ प्रोडक्शन, तो इंडियन सोसाइटी में आपको पता चल जाएगा कि ए आर देसाई हैं, DP मुखर्जी हैं, वो इस लेवल पर बात करते हैं. तो आप कॉमन सेंसिकल सेंस लगा लोगे, चेंज इन मोड ऑफ प्रोडक्शन फॉर MSP, तो अपने आप कोट कर दोगे ए आर देसाई को और IP मुखर्जी को, DP मुखर्जी को. आपको एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं लगेगा. क्लास कास्ट नेक्सस में आप पढ़ लिए ना कि दोनों एक ही लेवल पर होते हैं, तो उसमें बहुत सारे लोगों ने बोला है, कैथलिन गफ, FG बेली, सब ने बोला है. तो इन कंसेप्ट को आपने पकड़ लिया जहाँ आपके एग्जाम में ये कंसेप्ट आने लगे कि कास्ट क्लास नेक्सस है एंड लोअर पीपल आर लोअर कास्ट, तो आपको याद ही नहीं करना है. यू विल ऑटोमेटिकली कोट FG बेली, कैथलिन गफ, ये सब आ जाएंगे. तो इस तरह से थिंकर्स फिर आते हैं. तो यू हैव टू रिमेंबर द सोशोलॉजिकल थियरी, उसके बाद थिंकर्स अपने आप आएंगे. तो ये इतना चीज़ मैंने करा था.
एंड देन यू अटेम्प्ट ऑल द क्वेश्चंस. और अटेम्प्ट भी किया था ना मैंने, चारों पेज भर दिए थे. मतलब 20 मार्क्स में चारों पेज भर दिया था, 10 मार्क्स में दोनों पेज भर दिया था. आई वॉज नॉट लिविंग एनी स्पेस ताकि एग्जामिनर को लगे ही ना कि मुझे एक्चुअली मुझे आता भी बहुत था, तो एक रीज़न वो भी था कि मैंने इतना लिख दिया था. हाँ मेरे स्कोर 260 रहे, जबकि फ्यू पीपल एक्चुअली थ्री पीपल हैव स्कोर 280, वन हैज स्कोर 302 एंड वन हैज स्कोर 294. ये इनका सिलेक्शन नहीं हुआ है 302 एंड 294 का, बिकॉज दे स्कोर लेस इन जीएस. बट जो सिलेक्ट हुए हैं उनमें तीन लोग 280 पर हैं, और उसके बाद मुझे 270 भी कोई मिला नहीं है. एंड देन आई थिंक आई एम देयर इन 260. और मैं स्पेशली इसलिए बोलता हूँ क्योंकि आई इम्प्रूव फ्रॉम 169 टू 259, 90 मार्क्स जंप, और यही मुझे लिस्ट में लेकर आया. एंड आई हैव रियली वर्कड हार्ड. मुझे पता है कि मैं 2020 में कुछ नहीं जानता था. मैंने नोट्स पढ़ लिए थे, नितिन सांगवान की बुक पढ़ ली थी, कुछ भी आ ही नहीं रहा था वहाँ पर, पॉइंट्स ही नहीं आ रहे थे. बिकॉज यू वोंट बी, मैंने जो पॉइंट्स बताए आंसर्स में जो मैंने लिखा था, यू वोंट बी गेटिंग इन द क्लास नोट्स और वो वाली चीज़ें नितिन सांगवान में नहीं मिलेंगे. वो वाले वो मुझे MSA, वो मतलब MA की बुक में मिली है, फिर हलम्बस एंड हॉलबर्न ब्लू वाली में मिली है. ऑरेंज वाली में मैंने ब्लू पढ़ी थी, ऑरेंज इसलिए नहीं पढ़ा था क्योंकि उसी का हायर वर्जन है ब्लू वाला, तो मैंने इसलिए ब्लू वाला सीधा पढ़ लिया था. तो यू हैव टू वर्क हार्ड. थोड़ा ऑप्शनल होता ना, उसको बोलते हैं स्पेशलाइज स्टडी, तो यू हैव टू गो फॉर द स्पेशलाइज वन. तो गो फॉर स्पेशलाइज वन, थोड़ा सा सीरियस रखना है और आंसर राइटिंग प्रैक्टिस बहुत करनी है. तो 6-1 इफ आई हैव टू टेल, मैंने बहुत आंसर्स लिखा था. प्रॉब्लम ये होती है कि सोशोलॉजी इज़ वेरी इजी टू स्टडी एंड वेरी डिफिकल्ट टू राइट. तो एक एग्जाम्पल मैं दूंगा कि वाई इट इज़ डिफिकल्ट टू राइट. इफ द क्वेश्चन इज एक्सप्लेन द चेंज इन मोड ऑफ प्रोडक्शन इन इंडिया. अब पता है इसका क्या है, एक डायमेंशन आएगा कॉलोनियल मोड ऑफ प्रोडक्शन बाई हमजा अलवी. सी टॉक्ड अबाउट, हमजा अलवी टॉक्ड अबाउट कॉलोनियल मोड ऑफ प्रोडक्शन. देन अनदर वन इज फ्यूडलिस्टिक मोड ऑफ प्रोडक्शन. फिर कैपिटलिस्ट मोड ऑफ प्रोडक्शन बाई डैनियल थॉर्नर. मल्टीपल मोड ऑफ प्रोडक्शन बाई एफजी बेली. पार्ट कैपिटलिस्ट पार्ट फ्यूडलिस्ट प्री कैपिटलिस्ट मोड ऑफ प्रोडक्शन. ये तो इतने कंटेंट है आपके पास. सो इफ द क्वेश्चन इज एक्सप्लेन द मोड चेंज इन मोड ऑफ प्रोडक्शन, यू नो सच थिंग्स लाइक कॉलोनियल मोड ऑफ प्रोडक्शन, फ्यूडलिस्टिक मोड ऑफ प्रोडक्शन, कैपिटलिस्ट मोड ऑफ प्रोडक्शन, मल्टीपल मोड ऑफ प्रोडक्शन, पार्ट कैपिटलिस्ट मोड ऑफ प्रोडक्शन, प्री कैपिटलिस्ट मोड ऑफ प्रोडक्शन. लेकिन एक ये तो वही वाली बात होती है, यू आर कोटिंग द थिंकर्स. चेंज इन मोड ऑफ प्रोडक्शन में क्या आता है, चेंज इन द यूज ऑफ टेक्नोलॉजी, चेंज इन यूज इन द लेबर. अर्लियर द फैमिली लेबर वॉज यूज, देन फुटलूज लेबर वॉज यूज, नाउ मशीन्स आर यूज. सो दिस इज द चेंज इन मोड ऑफ प्रोडक्शन. अर्लियर द रॉ मटेरियल्स, रॉ मटेरियल्स कहाँ से यूज होते थे, जो फैमिली से मिलता था या पास्ट प्रोडक्शन से जो सीड्स बचे होते थे वो करते थे. नाउ वी आर बाइंग द सीड्स फ्रॉम द मार्केट, वी आर यूजिंग GM क्रॉप्स, उनका सीड्स यूज करते हैं. वी आर इरीगेटिंग थ्रू द कैनल गिवन बाई द स्टेट. फिर माइक्रो इरीगेशंस, ड्रिप इरीगेशन इंस्टीड ऑफ फ्लड इरीगेशन, तो ये चेंज इन मोड ऑफ प्रोडक्शन है. ठीक है, पहले फिर सब्सिस्टेंस में यूज होता था, अब मार्केट के लिए यूज होता है, दैट इज चेंज इन मोड ऑफ प्रोडक्शन. नाउ अब बताओ 10 नंबर में कौन सा वाला पार्ट लिखोगे, पहला वाला या दूसरा वाला. दिस इज द कन्फ्यूजन एंड दैट इज वाई इट बिकम्स वेरी डिफिकल्ट टू राइट सोशियोलॉजी, स्पेशली आफ्टर यू स्टडी अ लॉट. फिर आपके पास इतना कंटेंट होगा आपको पता ही नहीं चलेगा लिखना क्या है. सो राइट आंसर्स, तब आपको धीरे धीरे आइडिया लगेगा कि क्वेश्चन का टोन क्या था. तो क्वेश्चन का टोन था कि एक्सप्लेन द इवोल्यूशन इन द चेंज इन मोड ऑफ प्रोडक्शन, तो वो वाला आएंगे कॉलोनियल, ये वाले क्योंकि इस तरह से इवॉल्व हो रहा है. एंड एक्सप्लेन द चेंजेस इन द मोड ऑफ प्रोडक्शन, तो ये फीचर्स पर बात करो. और जब नहीं समझ में आ रहा है तो उसको करना क्या है, राइट इन पॉइंटर्स. एक पेज में ये पूरा लिख दो और दूसरे पेज में गोल घेरो, रॉ मटेरियल्स, लेबर, टेक्नोलॉजी, मार्केट, ये करो, आधा पेज में ये हो गया, दोनों डायमेंशंस कवर हो गए, कंक्लूजन लिख दो जब इतना कन्फ्यूजन है. तो ये लिखने पर प्रैक्टिस पाएगा, तो इस तरह से आपको करना है. ठीक है, इफ देर इज एनी डाउट यू कैन आस्क मी. एक्चुअली MSO 4-5 जो है ना, ASO 13 MSO 4-5 पेपर 2 के लिए, हाँ
4-3 ये पेपर टू के लिए है, एंड नितिन सांगवान तो दोनों पेपर के लिए है. हरलंबस एंड हॉलबोर्न इज पेपर 1 एंड ESO 13 इज फॉर पेपर 1, लेकिन पेपर 2 भी टच करेगा वो थोड़ा थोड़ा. अभी आप फर्स्ट टाइम में आप रीड कर लो, क्योंकि फर्स्ट टाइम में नोट्स बनाओगे तो आपको पता नहीं चलेगा, मल्टी डायमेंशंस होते हैं ना, सो यू वॉन्ट बी एबल टू अंडरस्टैंड, क्योंकि लुईस डोमेन बहुत बाद में आते हैं. अगर पेपर 2 पढ़ोगे तो पहले श्रीनिवास घुरिया के चले जाते हैं, फिर आपको पता चलेगा कि इनका आर्गूमेंट तो लुईस डोमेन से हो रहा था या आंद्रे बेते से आ रहा था. तो यू जस्ट हैव जस्ट रीड वन एंटायर थिंग, उसके बाद फिर डेडिकेट करो एक, मतलब कि मेरे को पक्का नोट्स चाहिए, तो उसमें फिर आप इस तरह से आ जाओ. तो एक बार अंडरस्टैंडिंग कर लो चीज़ें पढ़ के, उसके बाद उस पर आना शॉर्ट वाले पर. वो लास्ट मोमेंट पर फिर मैंने ऐसे किया था, तो उस तरह से बनाया था मैंने, तो उसको करना है. बहुत सारे फिर लास्ट में बहुत हो जाएंगे आपके पास, फिर स्टडी रिलीजियसली ना, यू विल बी गेटिंग अ लॉट ऑफ कॉन्सेप्ट्स, और फिर अपने आप सोशोलॉजिकल आंसर्स भी निकलने लगेगा, तो आप उस तरह से बातें करने लगोगे. इनफॉर्मल फॉर्मल स्ट्रक्चर में मेन डिफरेंस क्या है? द प्राइमेसी इज गिवन टू द इंडिविजुअल इन इनफॉर्मल सेक्टर एंड प्राइमेसी इज गिवन टू द स्ट्रक्चर इन द फॉर्मल सेक्टर. और ये अपने आप निकल जाएगा आपको उतना, ये ऐसा डेफिनेशन कोई बताएगा नहीं, मतलब नॉर्मली नहीं निकलता है, लेकिन जब आप आंसर लिखोगे तो ये ऐसे निकलेगा, ये दिस इज़ अ वेरी सोशोलॉजिकल थिंग, तो वो आने लगेगा. पॉवर्टी जो पढ़ते हैं ना, पॉवर्टी क्या होता है? वी टॉक इन द इकोनॉमिक टर्म्स, समबडी इज अर्निंग अबव द थ्रेशोल्ड इज अबव पॉवर्टी बिलो पॉवर्टी, बट आप धीरे धीरे सोशोलॉजिकली यूज़ करने लगोगे कि डिप्रिवेशन लीड्स टू द डिग्रेडेशन ऑफ सेल्फ एस्टीम एंड सेल्फ डिग्निटी करेक्टराइज बाई पॉवर्टी ऑफ द सोसाइटी, तो ये सोशोलॉजिकल आने लगा. तो ये आपका आने लगेगा धीरे धीरे, यू विल बी गेटिंग द टर्म्स ऑफ सोशोलॉजी सो मच सो कि आप GS में भी आपको लगेगा कि यही लिख देता हूँ. तो वो सब चीज़ है. एनीबडी ऑन द ऑनलाइन, इफ यू वॉन्ट टू आस्क यू कैन रेज द हैंड काइंड ऑफ एंड देन अनम्यूट योर सेल्फ एंड आस्क मी द क्वेश्चन. ओके हाँ बोलो. आप लेके देखो, द बेनिफिट ऑफ सोशोलॉजी इज दैट ना इट कन्वर्जेस विद द GS. तो आप इसको भी पढ़ रहे हो ना, यू आर डूइंग योर GS 1 पेपर ऑल्सो, एंड यू आर ऑल्सो गेटिंग समथिंग इन द गवर्नेंस GS 2. तो आप बिल्कुल रखो कि आपका GS भी हो रहा है साथ साथ में, एंड हैव फेथ और आराम से करते रहो. और फिर आप जैसे अब खुद बोर होने लगोगे तो आप GS पिकअप करके दोनों साथ में लेके चलना, तो थोड़ा सा इंटीग्रेटेड करना होगा, सिलेबस में नहीं जाना चाहिए ये. हाँ सौरभ, you can mute yourself Saurabh and ask me the question. Ah, hello. Ah, Saurabh. Paper 2. Actually MSO 3 and MSO 4 are actually for paper 2. MSO 3 and MSO 4 are for paper 2, and it has so many content, you know. MSO 4 has 2 books and MSO 3 has 2 books, so basically these are 4 books and they are more than enough for paper 2 if you complement with the Nitin Sangwan one. To bahut zyada hai agar wahan se aap kar lo, to that will be enough. You will be getting very concise, precise and very objective points on each and every topic, aur wahan par aap bilkul ace la doge, kyunki na MA wala cheeze koi padhta nahi hai. तो वहाँ पर आप पढ़ के कर सकते हो. सॉरी आवाज़ आपकी कम आ रही है थोड़ा सा. यस फॉर स्टडी पार्ट इट विल बी सफिशियंट, यू नो, बट यू हैव टू कम्प्लीमेंट इट विद द टेस्ट पेपर्स, यू नो, इन टेस्ट पेपर्स. एक और एडवाइस दूंगा एज ए टॉपर, नॉट समबडी लाइक नॉर्मल वाला, बस एज ए टॉपर लेट मी टेल यू एक बहुत इंपॉर्टेंट एडवाइस. Some coaching institute and test series, they don't provide you the model answers for sake of saying that this will destroy your originality. But pata kya, they are lazy aur wo kuch karna nahi cha rahe, and that's why they are not providing you model answers. Unka discussion bhi waisa hi ghatiya sa hoga, you won't be able to retain anything. To aapko kuch samajh mein nahi aayega, you have just the questions, no answers. To aapka improvement hua hi nahi. So
सो गो फॉर दोज टेस्ट सीरीज जहाँ पर आपको मॉडल आंसर्स भी मिलता है, क्योंकि जो मॉडल आंसर्स बनाते हैं ना, दे आर मेकिंग एफर्ट्स. अगर कास्ट पर क्वेश्चन आ गया तो दे हैव मैनी थिंकर्स जो डिफरेंट कास्ट पर बोले हैं, तो आप वहाँ से पिकअप कर लोगे, फिर वो चीज़ें रिटेन भी रहेंगे, अंडरस्टैंडिंग भी बढ़ेगी. फिर वो जो मॉडल आंसर बनाते हैं दे ब्रिंग इन फ्रॉम द अदर सोर्सेस टू जो हम नहीं जानते. कई ऐसे क्वेश्चंस होंगे, लेट मी टेल यू, आंद्रे बेते एक मैंने बनाया था, आंद्रे बेते एंड इसका लुईस ड्यूमन्स का, लुईस आंद्रे बेते एंड एयर देसाई का डिफ्रेंसिएशन, एंड ये मेरे को मॉडल आंसर से मिला था. एंड आंद्रे बेते बेसिकली यूज द विवेरियन ट्रिनिटेरियन मॉडल, एयर देसाई यूज द मार्क्सिस्ट मॉडल. आंद्रे बेते ने क्या बोला था कि देर इज एग्जिस्ट क्लासेस इन द कास्ट. उन्होंने क्या बोला था, कास्ट इतना बड़ा ग्रुप है कि उसमें डिफरेंट डिफरेंट क्लास एग्जिस्ट करता है. इवन समबडी कैन बी रिच इन वन कास्ट एंड पुअर इन द सेम कास्ट. उन्होंने श्रीपुरम स्टडी में किया था, जबकि एयर देसाई ने ऐसा कुछ बोला नहीं. ही सेड क्लास इज द डोमिनेंट एंड क्लास इज मोनोलिथ. एंड एयर देसा यहाँ पर इन्होंने क्या था, आंद्रे बेते ने, कि क्लास इज अ वेरी माइक्रो थिंग, इट एग्जिस्ट विद इन द कास्ट इन ए मेनी फॉर्मेट. अब ये सब आंसर्स कहीं बुक में नहीं है. इनफैक्ट आंद्रे बेते टॉक्ड अबाउट हार्मोनिक एंड डिसहार्मोनिक रिलेशन, वेर एयर देसाई टॉक्ड अबाउट एक्सप्लॉयटेटिव रिलेशन. ये बुक में नहीं मिलते हैं. ये टेस्ट सीरीज में जब बनाता ना कोई एक्सपर्ट टीचर जो बहुत हायर पढ़ रखे हैं, तो वो जब बनाते हैं तो ये पॉइंट्स लाते हैं. तो जो मॉडल आंसर देते हैं उन वाले को ज्वाइन कर लो, तो तुमको एक्स्ट्रा कंटेंट भी उनके टेस्ट सीरीज से मिलेगा. जैसे हम प्रीलिम्स में करते हैं ना, वी रीड द एक्सप्लेनेशन, वी गैदर द कंटेंट, वैसे मेंस में भी करना आता है. इनफैक्ट जीएस में भी यही होता है, यू राइट द जीएस टेस्ट सीरीज, यू गेट द एक्सप्लेनेशन, यू रीड द कंटेंट, यू इम्प्लीमेंट इन योर राइटिंग. तो सोशियोलॉजी में भी करना. आई हैव सीन मेनी पीपल इन द मार्केट, दे आर नॉट गिविंग द मॉडल आंसर. मैंने भी लास्ट ईयर ऐसा ही किया था टेस्ट सीरीज, जो मॉडल आंसर मिला नहीं था और मेरे को कुछ भी समझ में नहीं आया. ऐसे भी कंटेंट वीक था और टेस्ट सीरीज करने के बाद भी कुछ इंप्रूवमेंट नहीं हुआ. तो गो फॉर दोज जो आपको प्रोवाइड करते हैं, और उससे कंटेंट आपको बहुत ही अच्छा मिलेगा, उससे आप उठा लेना. एंड वो जितने भी वर्ड आपके पेपर वन में पेपर टू में जो रह गए हैं कंटेंट में, वो उसे फिल हो जाएंगे. ठीक है, कुड यू जस्ट स्पीक थोड़ा लाउडर, क्योंकि आवाज़ एकदम नहीं आ रही है. सॉरी यार, सॉरी, आई एम रियली नॉट गेटिंग योर वॉइस. क्या यू कैन टाइप इन द चैट, यू नो. सोशियोलॉजी करंट अफेयर्स विद अकुल विजय कृष्णा. फॉर थिंकर्स विच इज द बेस्ट सोर्स, अंकिता जैन. लुक, ऐसा कोई है नहीं कि थिंकर्स का बुक आ जाता है. वैसे अगर बुक भी आता है ना, तो दे डोंट कवर एवरीथिंग. आपको टॉपिक वाइज टॉपिक जाना पड़ेगा. इफ़ यू आर रीडिंग स्लम्स, उसमें कौन कौन से थिंकर है वहाँ पर मिलेगा आपको. इफ़ यू आर रीडिंग कास्ट इन क्लास, तो वहाँ पर मिलेगा. थिंकर्स के थ्रू यू डोंट गो, फिर आपको पता ही नहीं चलेगा एक थिंकर ने बहुत सारी चीज़ें कही है. एक टॉपिक पर कितने थिंकर्स ने बोला आपको उतना पढ़ा है. रेफरेंस ऑफ एनी टेस्ट सीरीज फ्रॉम योर साइड इज द क्वेश्चन आस्क्ड बाय हिम. अच्छा, मैंने विकास रंजन सर से लिया था एंड इट हैज़ हेल्प मी. ठीक है, विकास रंजन सर से मैंने लिया था टेस्ट सीरीज एंड इट हैज़ हेल्प मी. सोशियोलॉजिकल करंट अफेयर्स, एक्चुअली क्या है ना, करंट अफेयर्स में बहुत इशू है. व्हाट हैपेंस इज दैट हिंदू और द इंडियन एक्सप्रेस में छोटे छोटे एग्जांपल्स आते हैं, लाइक सो एंड सो ट्राइब्स हैव बीन डन सो एंड सो थिंग्स. एग्जामिनर को नहीं पता, वो न्यूज़पेपर नहीं पढ़ता यार. तो आप इफ़ यू राइट सच माइक्रो एग्जाम्पल्स ना, उसको समझ में नहीं आएगा. यू हैव टू गिव द मैक्रो एग्जाम्पल्स विच आर देयर इन द बुक. तो वैसे एग्जाम्पल्स कोट करना. ये जो मैं जानता हूँ टेलीग्राम पर वन नोट बना के भेज देते हैं, बेचते हैं ये लोग, उनका उठा लोगे, दे जस्ट कट फ्रॉम द न्यूज़पेपर और एग्जाम्पल दे देंगे कि देखो मोबिलाइजेशन में ये वाला पॉइंट लिख देना कि ये ट्राइब उठ के यहाँ आ गया. बट एग्जामिनर को नहीं पता है, ही हैड नॉट स्टडीड इट. वो हिंदू नहीं पढ़ता है, स्पेशली द ऑप्शनल वाले, तो उनको नहीं समझ में आएगा. तो ऐसे एग्जाम्पल्स मत देना. जो बुक्स में है, जो सोशियोलॉजिकल डोमेन में एग्जाम्पल्स है, बस उनको पिकअप करना. इसलिए सोशियोलॉजिकल करंट अफेयर्स एक्चुअली अवॉइड करते हैं. और करंट अफेयर्स में आपको मिलेगा भी नहीं, ये जो मैंने लैंग्वेज बताया ना, सोशियोलॉजिकल थियरी लैंग्वेज, उसी का यूज़ करना होगा. प्लीज़ सर रिपीट एनी रेफरेंस ऑफ टेस्ट सीरीज. आई हैड डन इट फ्रॉम विकास रंजन सर द ट्राइम फायर्स, और वहाँ पर मुझे थोड़ी मदद मिली थी. और यहाँ पर भी डायडेमी में भी आई एम हेयर, तो
यहाँ पर भी मैंने सर को बोला एंड ही इज सेइंग कि मॉडल आंसर प्रोवाइड करेंगे, तो जो वो पार्ट है वो यहाँ पर भी पूरा हो सकता है. रेफरेंस ऑन टेस्ट सीरीज फ्रॉम योर साइड इज क्वेश्चन. ओके, एनीबॉडी एल्स? हेलो. हाँ विशाल. हाँ हाँ ओके ओके ओके. देखो हाँ विशाल, एक्चुअली क्या है ना, पेपर वन में बेसिकली वी आर मोर फोकस्ड ऑन स्टैटिक वाला पोर्शन, जो थिंकर्स के जो मेन एक्सप्लेन्ड होते हैं, जैसे टालकट पार्सन ने क्या बोला, एमाइल दर्खियम ने क्या बोला, वो सब होते हैं. बट उस तरह से क्वेश्चंस आते नहीं हैं, तो यू हैव टू गो फॉर द एनालिटिकल पार्ट, जो स्पेशली सेकेंड डोमेन में होता है, जो वर्क, पॉलिटी, आइडियोलॉजी, साइंस एंड टेक्नोलॉजी, वो वाले जो सिलेबस में है ना, उसके नोट्स आपको बहुत ढंग से पढ़ने पड़ेंगे, वहाँ से क्वेश्चंस बहुत आते हैं. और उन क्वेश्चंस का अटेम्प्ट करना होगा. जब आप उनको करोगे तो अच्छा स्कोर करोगे. मैंने ऐसे ही किया था, सो दिस इज़ माई पर्सनल वन. और सोर्सेस सेम है भाई, वो कुछ डिफरेंट नहीं है, बट आपको बस एक है कि टेस्ट सीरीज करना है, लिखना है और उनके पॉइंट्स को उठा के देखना है कि वेदर यू आर एबल टू कम टू द टर्म्स और नॉट. वहीं होता है जब मॉडल आंसर्स नहीं मिलता है, तो वी कांट सेल्फ इवाल्युएट आवरसेल्फ्स कि हमारा आंसर्स में वो पॉइंट्स है कि नहीं, या वो सोशियोलॉजिकल लैंग्वेज है कि नहीं. डिस्कशंस बिकम वेरी इनफॉर्मल, वहाँ से आपको पिकअप नहीं मिल पाता है. तो दैट इज़ व्हाट आई एम सेइंग कि यू रीड योर कंटेंट, राइट द आंसर्स एंड गेट टू दोज टेस्ट सीरीज जहाँ पर मॉडल आंसर्स मिलता है. सो आप देख लो, डायडेमी टू विल प्रोवाइड द मॉडल आंसर्स, तो जहाँ पर भी आपको लगता है जहाँ मॉडल आंसर है वहाँ पर नहीं जाना. ये मुझे नहीं पता, सर से पूछना पड़ेगा, मैं पूछ के बता दूंगा. तो सर से पूछना पड़ेगा, आई विल हैव टू आस्क हिम, तो उसके बाद वो बता देंगे आपको. सोशियोलॉजी के लिए ठीक है, मैं निकाल लूँगा टाइम, आप बोल देना मैं आ जाऊँगा सोशियोलॉजी का. वैसे आई विल बी देयर एट द बैकग्राउंड, लेकिन आप बोलोगे तो मैं आ जाऊँगा आपको वन टू वन, मैं बता दूंगा अगर कुछ होता है तो. आई विल बी देयर इवन आफ्टर क्वेश्चन है आसिफ का, इवन आफ्टर एनफ कंटेंट देर इज प्रॉब्लम इन थिंकिंग, इवन द वे यू हैव स्ट्रक्चर द आंसर, ऑल ऑफ देम आर ग्रेट, हाउ डिड यू डेवलप द वे ऑफ थिंकिंग टू अप्रोच द क्वेश्चन. भाई वट एवर, बस आंसर राइटिंग करके, जब मैंने पेन पकड़ा और लिखना शुरू किया ना, तब मुझे आइडिया लगा कि यार लिखना बहुत डिफिकल्ट है, लाइक इट्स वेरी डिफिकल्ट टू राइट द आंसर्स. और फिर भी मैं लिखता रहा, लाइक फिर लिखते लिखते आपको खुद समझ में आने लग गया कि ओके दिस इज द नीड, दिस इज द नीड, तो वैसे आप स्ट्रक्चर करने लगोगे. और जब आंसर्स इतने प्रैक्टिस कर लेते हो कि आप ऑलरेडी वो थ्योरी अपने आप दिमाग से वहाँ पेपर पर आ जाएगा. तो आंसर राइटिंग इज़ वन ऑफ द क्राइटेरिया. मैंने बार बार एम्फेसिस किया हूँ, सोशियोलॉजी इज इजी टू रीड एंड वेरी डिफिकल्ट टू राइट, तो ये मंत्र ध्यान रखना एंड प्लीज़ राइट द आंसर्स और उसको इवेल्युएट कराना ढंग से, नहीं तो जीएस की तरह आंसर्स निकलेंगे और फाइनल में भी जीएस की तरह ही आंसर निकल जाएगा, फिर मार्क्स नहीं मिलेगा उसमें. शिवम? यस, गुड मॉर्निंग. देखो एनालाइज द कमेंट, इसका तो पूरा सीरीज है जो सर वर्कशॉप में भी बताए हैं, बट आप गूगल भी सर्च करोगे ना तो आपको आइडिया लगेगा. एनालाइज में क्या होता है, आपको क्रिटिकल दिखाना पड़ता है, मतलब कोई कंटेंट दिया है तो आपको उसको मल्टी डायमेंशंस में डाल के दिखाना पड़ेगा, बोथ एस्पेक्ट, पॉजिटिव और निगेटिव, कि ये सही भी है और फिर दिखाना पड़ेगा ये गलत भी है. तो आपको एनालाइज करना है कि वो सही है या गलत है, दोनों डायमेंशंस में, एंड देन कंक्लूजन में आपको कुछ लिखना पड़ेगा जो आपके एनालिसिस से पता चला है. कमेंट में क्या होता है कि सिंपल सा एलोबोरेट करना है, जैसे इट हैज़ बीन सेड ना कि हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म ऑफ कार्ल मार्क्स ओपन द डोर ऑफ पॉजिटिविज्म इन सोशियोलॉजी, तो बस कमेंट, तो आपको एलोबोरेट करना है कि हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म है क्या, एक्सप्लेन कर दो. अब इससे पॉजिटिविज्म आगे कैसे बढ़ा, तो वो आपको बताना है, सिंपली एक्सप्लेन करना है, बताना है. एनालिसिस में होता कि डज द हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म प्रोमोटेड पॉजिटिविज्म इन द इंडियन सोशियोलॉजी, तो आपको येस और नो कि हाँ इसने प्रोमोट किया था फॉर सो एंड सो रीजन, नहीं इसने प्रोमोट नहीं किया था फॉर सो एंड सो रीजन, तो यू अंडरस्टैंड ना,
कमेंट में यू हैव टू एलैबोरेट द सेम थिंग कि हाँ ऐसे ऐसे हुआ. एनालाइज में यू हैव टू शो कि हाँ ऐसे हुआ, ऐसे नहीं भी हुआ, एंड देन इन कंक्लूजन यू विल बी सेइंग कि क्या तुम्हारा स्टैंड है. ठीक है, बाकी चीज़ें तुमको नेट पर भी मिलेंगे. इनफैक्ट राहुल सर फ्रॉम द डायडेमी, उन्होंने फ्री वर्कशॉप में ये लिया था सेशन, उन्होंने बताया था मुझे कि ये सेशन लिया था, तो एक बार उसको देख लेना आप यूट्यूब चैनल पर, तो आपको आइडिया लग जाएगा. ठीक है, ओके, चलो फिर लेट्स एंड इट हेयर. और बाकी आगे की भी क्लास इधर है, सो ऑल द वेरी बेस्ट. इसको सीरियसली पढ़ना, आई वुड जस्ट से कि रीड सीरियसली, डोंट रीड लाइक कॉमन सेंसिकल सोशियोलॉजी. बहुत ही अच्छे से पढ़ो, प्रिसाइज पॉइंट्स लाओ, जैसे बाकी ऑप्शनल में लाते हैं लोग, PSIR में लाते हैं, बाकी हिस्ट्री में लाते हैं, जियोग्राफी में लाते हैं, एंथ्रोपोलॉजी में लाते हैं, वैसे ही सोशियोलॉजी में भी प्रिसाइज लाओ. और जैसे प्रिसाइज कंटेंट आ जाएंगे यू विल बी गेटिंग द मार्क्स. और जैसे कंटेंट आएंगे ना वो स्ट्रक्चर भी अपने आप आने लगेगा बिकॉज यू नो, तो उस पर ध्यान दो और आंसर राइटिंग पर फोकस करो एंड बी सीरियस एंड ऑल द वेरी बेस्ट. एकदम